Hello students, how are you all? I hope you all are fine. So let's start our today's lecture. Firstly, I tell you that in the last lecture we seen our new topic, namely function. In a function we seen that the definition of function, there are two sets, two non-empty sets, capital A and capital B. Okay, then the definition of function is every element of a set capital A is related to every element of another set called capital B with 1-to-1 correspondence, or I say every element of set A has one and only one image in set B under the relation small f. Every element of the set capital A has only one and only one image in set capital B. Then we say that relation small f is called a function. Capital A is called a domain. Capital B is called a codomain. And we seen the definition of range. Okay? So, today I'm going to start our examples. Okay? So, first example is example number 10. Firstly, I read the question. Students, please listen all you carefully. So, let's start and I read the question. Let capital N be the set of natural numbers. We have given a one set, which is the set of natural numbers. And the relation capital R be defined on N. Okay? We have given a one relation, capital R, and defined on which set? The set of natural numbers, and such that capital R is equal to, in a curly bracket, x comma y, where y is equal to 2x, where x comma y belongs to capital N. We have given a set builder form of relation. Okay, we have given one relation and which is in a set builder form. Then what is domain, codomain and range of R? Is this relation a function? It means, firstly, we have to convert our relation in a roster form. Then we get some pairs in capital R. Okay? We get some pairs in capital R. Then we write our domain. That means, the first element in capital R of all pairs. And then we find codomain. That means, the second element of all pairs in capital R and range of R. Sorry students, codomain, that means our natural number as it is. Okay, we write our codomain, the set capital N as it is, and the range of R, that means the all second element or second element, all the pairs in all the pairs of relation capital R. Okay, so, and lastly, we check is this relation a function? That means question mark. Okay. So, we have given a relation, capital R. This relation is a function or not? Then check, this relation is function or not. But, firstly, we have to find all these things. Okay. All these things. So, let's start. First answer. Okay, what we have given,
I mention all the details which we have given in the sum. Here, capital N, be the set of natural numbers and the relation capital R be defined on N as capital R is equal to the curly bracket x comma y, where y is equal to 2x, where x comma y belongs to capital N. Okay, so we mention all the details which we have given in the sum. So let's start. So first answer is, we have to convert our roster set builder form into our roster form. So let's see what happened. So firstly, we convert the relation in a roster form. So we get capital R is equals to students. Here the relation is y is equal to 2x, and both x and y are the members of natural numbers. Okay, so firstly I take x is equals to 1, and I put in this relation, so I get y is equals to 2. How? Because of if x is equal to 1 here, if you put x is equal to 1 here, then we get y is equal to 2. How? Because 2 into 1, that means 2. Okay, next, if we put x is equal to 2, that means we get y is equals to 2. Again, next element, if put x is equals to 3, then we get y is equals to 6. Okay, so if you put 1 by 1 the values of x, then you get the values of y. Okay, so you put the values of x, and x which is belongs to set of natural numbers. Students, kya hai ki aapko jo ye relation diya hai, okay, क्या है रिलेशन, तो y is equal to 2x है, और दोनों के दोनों बिलोंग टू क्या है, तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स है. ओके, अगर आपको y चाहिए, इफ यू गेट y, ओके, देन यू मस्ट पुट द वैल्यूज ऑफ x व्हिच इज बिलोंग्स टू कैपिटल N. ओके, मतलब कि x की जो वैल्यूज है वो कैपिटल N में से आपको सिलेक्ट करनी है वन बाई वन. सबसे पहले वन पुट करेंगे y is equal to 2 मिलेगा, टू पुट करेंगे y is equal to 4 मिलेगा, थ्री पुट करेंगे तो y is equal to 6 मिलेगा. ऐसे वन बाय वन आप वैल्यूज पुट करते जाएंगे तो आपका आउटपुट y मिलता जाएगा. सो वी गेट r इज इक्वल्स टू, इफ वन, इफ वी पुट वन देन वी गेट y इज इक्वल टू टू, इफ यू पुट टू वी गेट फोर, इफ यू पुट थ्री वी गेट सिक्स, अप टू डॉट डॉट फोर एट एंड फाइव टेन. इनफ स्टूडेंट्स, इतने एलिमेंट्स आप बताएंगे तो इनफ होगा, क्योंकि यहां तो इनफाइनेटली मैनी मेंबर्स होंगे, कितने आप बताएंगे. सो मैंने 5 बताया दिए. ओके, चलो अभी मुझे क्या चाहिए, डोमेन चाहिए, कोडोमेन चाहिए और रेंज. थ्री आंसर्स मुझे फाइंड करने हैं. ओके, सो फर्स्टली आई फाइंड डोमेन. सो द डोमेन ऑफ आर इज इक्वल्स टू व्हाट, डोमेन ऑफ आर इज इक्वल्स टू dr is equals to, what is the definition of dr, that means small a, where a comma b belongs to capital R. Okay, so first element of our relation capital R, first element of all pairs of our relation capital R, that means we get domain of R is equals to 1 2 3 4 5 and up to dot dot dot. That means you can see that, students, you can see that this is the set of natural numbers. So I written as capital N. So this is your domain of R. Next one, the codomain of R is equals to, as I say students, which is capital N, because as it is you written as it is in our given question. So and last one, the range of capital R is equals to capital R is equals to the second element where a comma b belongs to capital R. So our all the pairs in capital R's, we have to focus on second element. So we get 2 4 6 8 10 up to dot dot dot. That means the set of all
even numbers, even natural numbers. That means the set of all even natural numbers. So here our first question will be completed. Okay, the first question is completed. Now we have to focus on our next question. That means, is this relation is a function or not? Okay, so students, you write this. अभी हम जो हमारा first question complete हो गया, अभी हम second पे जाएंगे. Okay, तो ये आप थोड़ा लिख लीजिए. Now let's check the relation is a function of not. Okay, so I check this relation by array diagram. Okay, by array diagram. So this is set, first set, and this is second set, and this is the relation on both the set, capital R. I say n, this is, and this is also n. So elements are in the domain 1, 2, 3, 4, 5, 6 up to dot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 up to dot. So I connect this both elements by our relation. Okay, so first element is belong to 2, second element is belong to 4, third element is belong to 6, fourth is belong to 8, fifth is belong to 10. That means, you see that students, the all elements of domain is related to one and only one element of codomain. How? Because of one is related to only 2, not another element of codomain. Similarly, 2 is related to 4. Okay? So 2 is related to 4, not related to another element. Similarly, 3, 4, 5, and up to so on. So we write this is a 1, 1 function. Okay? So this is a 1, 1 function. Hence, the relation or the given relation is a function because every element of domain has a unique image in codomain. So this is your reason. Okay, why this is a function. So this is your reason. I hope you understand. आपको समझ में आ गया होगा कि ये हमारा डोमेन है, ये हमारा कोडोमेन है. डोमेन के सभी मेंबर्स कोडोमेन के वन एंड ओनली वन एलिमेंट के साथ ही रिलेटेड है. इसलिए हमने फाइनल आंसर लिखा कि हेंस द गिवन रिलेशन इज अ फंक्शन. व्हाई? बिकॉज ऑफ एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन. दैट मींस दिस हैज यूनिक इमेज इन कोडोमेन. दैट मींस दिस रिलेशन. ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड. सी, now move to our next sum. The address is exercise 2.3, first question. Firstly, I read the question. Students, all you listen. Which of the following relations are functions? Question mark. That means we have given some relations, and firstly we check the relations are function or not. Give reason if it is a function or not. If it is satisfy the function's condition, but how? The reason will we have to give one. It is, if it is a function, determine its domain and range. If the given relation is a function, then we must have to give one the reason, and then we find out the domain and range of that function. Okay? So first one is in a curly bracket 2, 1. 5, 1, 8, 1, 11, 1, 14, 1, 17, 1. So let's start. Answer. Firstly, I give the name of this relation. So let capital R is equal to, in a curly bracket, 2, 1, 5, 1, 8, 1, 11, 1,
14, 1, 17, 1. Be a given relation. So, firstly I mention or I suppose the given relation and I mention it here. Now, firstly I check the relation is function or not. How do I check the given relation is function or not? By array diagram. Okay. Just I talk in a previous example, same as. Okay. But here firstly we have, firstly we check the function or not. Then we have to find, if it is a function, then we have to find the domain and range. सबसे पहले अभी हमने previous example में क्या देखा था कि सबसे पहले हमें जो relation दिया था उसका हमें domain, range और codomain find करना था और उसके बाद हमें question में बोला था कि वो function है या नहीं. पर यहाँ ऐसा नहीं, यहाँ सबसे पहले आपको function है या नहीं वो check करना है. Okay? तो आपका question क्या होगा कि अगर ये function होगा उसके बाद ही आपको domain और range find करना है. अगर function ही नहीं होगा तो domain और range तो find करना ही नहीं है, question वही कंप्लीट हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा. तो देख लेते हैं कि जो पहला रिलेशन दिया है वो फंक्शन है या नहीं. कैसे चेक करेंगे हम? एरर डायग्राम से चेक करेंगे. ओके, तो दिस इज अवर डोमेन, दिस इज अवर कोडोमेन. आई टेक ए, टेक बी, रिलेशन आर. चलो, तो मैंने ये ड्रॉ कर दिया. अभी एलिमेंट्स यहां मैं अंदर पुट कर देता हूं. यहाँ पे क्या है, 2 आ है, 5 है, 8 है, 11 है, 14 है और 17 है. कोडोमेन में तो सिर्फ सिंगल टर्न सेट है, मतलब वन एलिमेंट ही है. अभी जो रिलेटेड है वो यहां मैं मेंशन कर देता हूं बाय एरर डायग्राम. सभी के सभी मेंबर्स डोमेन के एक ही मेंबर के साथ रिलेटेड है. देखिए, मतलब जो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था, कौन सा एग्जाम्पल दिखाया था कि जो रिलेशन है वो फंक्शन है या नहीं, उसके लिए हमने कई डायग्राम देखे थे. जो फंक्शन होते हैं उसमें भी हमने दो डायग्राम देखे है, एरे डायग्राम. जो फर्स्ट डायग्राम था वो था वन वन फंक्शन था, और जो सेकंड डायग्राम था वो मैनी वन फंक्शन था. तो ये मैनी वन फंक्शन, ये जो फाइव पांडव वाला मैंने जो उदाहरण दिया, फाइव पांडव एंड द्रौपदी वाला, युधिष्ठिर भीम, पांचों के पांच, सिर्फ ओनली वन द्रौपदी के साथ ही रिलेटेड है. ओके, तो हमें तो ये चेक करना था कि जो एलिमेंट हमारा डोमेन का है, फर्स्ट एलिमेंट जो रिलेटेड ओनली वन एलिमेंट ही है. यस, क्योंकि वन के साथ ही रिलेटेड है ना, कोई दूसरा एलिमेंट तो इसमें है ही नहीं, तो रिलेटेड होने का तो क्वेश्चन ही नहीं होता. इसका मतलब ये फंक्शन तो होगा, और कौन सा फंक्शन है, तो मैनी वन फंक्शन, मैनी वन फंक्शन. हेंस द गिवन रिलेशन इज अ फंक्शन. ओके, अभी कैसे फंक्शन है हमें रीजन भी नहीं रहा है, क्योंकि बिकॉज एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन हैज यूनिक इमेज इन कोडोमेन. सो ये हो गया हमारा रीजन. अगर डोमेन होगा, मतलब जो हमारा फंक्शन होगा, तो हमें डोमेन और रेंज फाइंड करना है, तो वो हम फाइंड कर देते हैं. सो फर्स्ट आई मेंशन अवर डोमेन ऑफ फंक्शन, मतलब हमारा जो फर्स्ट जो डेफिनेशन है वो क्या है, तो कि द डोमेन ऑफ स्मॉल एफ इज इक्वल्स टू, क्या है हमारा डेफिनेशन, तो डी एफ इज इक्वल्स टू फर्स्ट एलिमेंट ए कॉमा बी बिलोंग्स टू स्मॉल एफ, द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ अवर एफ. अभी ये जो हमारा रिलेशन है वो हमारा फंक्शन है, मतलब ये आर एफ में कन्वर्ट हो गया, इसलिए मैंने यहाँ पे एफ लिखा है. ओके, तो अभी हमें एफ ही समझना है, हमारा जो आर है वो हमें एफ ही समझना है. तो फर्स्ट एलिमेंट क्या है, 2, 5, 8, 11, 14 एंड 17. इसका मतलब क्या आएगा, 2, 5, 8, 11, 14 एंड 17. एंड द लास्ट आंसर इज द रेंज ऑफ
एफ इज इक्वल्स टू क्या आएगा हमारा आर एफ इज इक्वल्स टू नकल ब्रैकेट बी फिर ए कॉमा बी बिलोंग्स टू एफ, मतलब हमारे सेकंड सेट पे सेकंड एलिमेंट पे फोकस करना है, वो तो सिंगलटन सेट ही है, इसका मतलब सिंगलटन सेट वन आएगा। तो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, सबसे पहले मैंने जो रिलेशन दिया उसको मैंने सपोज कर लिया, उसके बाद मैंने एरर डायग्राम से ये फाइनलाइज किया कि जो हमारे गिवन रिलेशन है वो फंक्शन है, और कौन सा है तो कि मैनी वन फंक्शन है। कैसा है तो उसका रीजन भी मैंने दिया, बिकॉज एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन हैज यूनिक इमेज इन को डोमेन। तो हमारा यहाँ पे डोमेन हमारा फंक्शन फाइनल हो गया। एक बार फंक्शन फाइनल हो गया उसके बाद हमें क्या फाइंड करना है, डोमेन और रेंज फाइंड करना है। उसकी डेफिनेशन तो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बता ही दिया था कैसे है। तो डीएफ फर्स्ट एलिमेंट विच एवरी पेयर इन एफ, ओके फर्स्ट एलिमेंट ऑफ एवरी पेयर इन एफ वहां पे फोकस करना है, और रेंज के लिए सेकंड एलिमेंट ऑफ ऑल पेयर्स इन एफ दैट मींस वन। सो यहां पे आपका ये हो गया फर्स्ट वन। ओके देख लीजिए, सो अभी हम जो नेक्स्ट है नंबर टू वो देखने वाले हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूं, सबसे पहले जो हमने प्रीवियस एग्जांपल में किया वही यहां भी करेंगे। सपोज कर लेंगे लेट कैपिटल आर इज इक्वल टू नकली ब्रैकेट 2.1 4.2 3.6 8.4 10.5 12.6 एंड 14.7 बी अ गिवन रिलेशन। ओके सो पहले सबसे पहले मैंने जो हमारा रिलेशन है उसको मेंशन कर दिया और सपोज कर लिया। अभी मुझे ये चेक करना है कि ये जो हमारा गिवन रिलेशन है वो फंक्शन है या नहीं बाय एरे डायग्राम। ये हमारा डोमेन, ये हमारा कोडोमेन, ये होगा हमारा कैपिटल ए, ये मैंने कैपिटल बी ले लिया और ये उसके ऊपर रिलेशन कैपिटल आर। सबसे पहले मैं डोमेन का एलिमेंट लिख देता हूं क्या है तो कि 2 है 4 है 6 है 8 है 10 है 12 है और 14, और कोडोमेन के 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7 सबको मैं कनेक्ट कर देता हूं। ओके कैसे बाय एरे। सो ये देख सकते हैं आप सबको मैं कनेक्ट कर रहा हूं, देख रहा है स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टैंड। तो सबको मैंने कनेक्ट कर दिया, और जो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो रिलेशन थे जितने रिलेशन दिए है बाय वो फंक्शन है या नहीं, उसमें से जो हमारा फंक्शन होता है उसका पहला डायग्राम आपको फोकस करना है, वन वन फंक्शन दिख रहा है। एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन हैज यूनिक इमेज इन टू है, वो वन के साथ ही रिलेटेड है, नहीं के और दूसरे एलिमेंट के साथ, वैसे ही 4, 2 के साथ ही रिलेटेड है, देख सकते हैं आप। ओके इसका मतलब ये फंक्शन होगा, और कैसा फंक्शन है हमारा, वन वन फंक्शन, वन वन फंक्शन। चलो सबसे पहले हमें रीजन भी देना है तो वो दे देते हैं। हैंस द गिवन रिलेशन इज अ फंक्शन बिकॉज एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन हैज अ यूनिक इमेज इन को डोमेन। चलो एक बार फंक्शन आपका फाइनलाइज हो जाएगा उसके बाद हमें क्या करना है, तो डोमेन और को डोमेन फाइंड करना है। इफ द फर्स्ट इफ इट वेरीफाई दैट द गिवन रिलेशन इज फंक्शन देन वी हैव टू फाइंड टू थिंग्स विच वन डोमेन एंड को डोमेन। द डोमेन ऑफ एफ इज इक्वल्स टू By the definition, df is equals to first element, all the pair of f. मतलब क्या आएगा हमारा आंसर, तो फर्स्ट एलिमेंट कौन सा है तो 2 है 4 है 6 8 10 12 एंड 14, और हमारा जो सेकंड है क्या है तो हमारा द range of f is equals to by the definition rf is equals to in a curly bracket second element of all the pairs of
स्मॉल एफ, क्योंकि मैंने अभी प्रीवियस एग्जाम्पल में बोला था जो हमारा रिलेशन है वो हमारा फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ये जो आर है वहां सिंपली एफ आ जाएगा, मतलब आंसर क्या आएगा, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. सो ये हो गया आपका सेकंड जो था रिलेशन, वो कंप्लीट हो गया. जो रिलेशन दिया था वो फंक्शन है और उसके बाद हमारा डोमेन और रेंज. ओके, तो आपको समझ में तो आ गया होगा. सिंपल ये स्टूडेंट्स, थोड़ा आपको स्मार्ट वर्क करना है, हार्ड वर्क तो करना है, थोड़ा स्मार्ट वर्क भी करना है. सबसे पहले तो आपको फोकस ही करना है और मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना है. जो रिलेशन दिया है उसको एरे डायग्राम, मतलब सिंपली है, जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो हमारे फर्स्ट सेट में आएगा, सेकंड एलिमेंट होगा वो हमारे सेकंड सेट में आएगा, फिर जो हमारा रिलेशन दिया है कनेक्ट कर दे रहे हैं. ओके, और फोकस करना है. जो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको जो रिलेशंस के जो एग्जांपल बताए थे, जो मैंने डायग्राम दिखाया था, ओके, वो फंक्शन है या नहीं, बस उसको यहाँ कंपेयर करना है. दो ऐसे डायग्राम है जो फंक्शन नहीं थे और दो ऐसे डायग्राम थे जो फंक्शन थे. तो ये डायग्राम कौन सा है, तो दूसरा वाला था जो वो फर्स्ट वाला जो वन वन फंक्शन. ओके, तो ये हो गया आपका सेकंड कंप्लीट. देख लीजिए, चलो स्टूडेंट्स अभी हमारा जो थर्ड है एक्सरसाइज 2.3 का फर्स्ट क्वेश्चन है और उसका थर्ड रिलेशन है. क्या रिलेशन हमारा, तो देख लेते हैं. इन अ कर्ली ब्रैकेट 1, 3, 1, 5 and 2, 5. फर्स्टली आई मेंशन और सपोज लेट कैपिटल आर इज इक्वल्स टू इन अ कर्ली ब्रैकेट 1, 3, 1, 5, 2, 5 बी अ गिवन रिलेशन. चलो सबसे पहले हमें आई चेक दिस रिलेशन बाय एरे डायग्राम. तो मैं एरे डायग्राम ड्रॉ कर देता हूं. ये हमारा डोमेन, ये हो गया हमारा कोडोमेन. सो ये हो गया उसका रिलेशन फ्रॉम ए टू बी. चलो तो एलिमेंट्स कौन कौन से, यहाँ पे 1 है और 2 है और यहाँ पे क्या है 3 है और 5 है. चलो उसको मैं कनेक्ट कर देता हूं. जो 1 है वो 3 के साथ रिलेटेड है और 1 5 के साथ भी रिलेटेड है और 2 5 के साथ रिलेटेड. आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, जो हमारा फंक्शन नहीं था उसके हमने 2 डायग्राम देखे थे, उसमें से जो हमारा फर्स्ट डायग्राम है ये वो यहाँ पे है. और सिंपली आई से वन बॉय हैज 2 चेयर विच इज नॉट पॉसिबल इन रियल लाइफ ऑल्सो. ओके, सो हियर इट इज नॉट ऑल्सो नॉट पॉसिबल एंड ऑल्सो इन रियल लाइफ इट इज नॉट पॉसिबल वन बॉय हैज 2 चेयर. ओके, सो If this happen, then relation must be break. Okay? Then there must be breakup. So, आपको समझ में आएगा अगर मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ कि ऐसा अगर आपको रियल लाइफ में भी होगा ना तो आपका रिलेशन टूट जाएगा. सो यहाँ भी ऐसा ही है, जो हमारा रिलेशन है वो नहीं होगा, मतलब जो हमारा रिलेशन है वो फंक्शन नहीं होगा, क्योंकि हमारा फंक्शन की जो कंडीशन है वो यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रही है. जो हमारे फंक्शन को डेफिनेशन है, By the definition of function, we must say the given relation is not a function. Okay? So, I write the answer and I read the given the reason. Why? Hence, not function. I mention here, not function. The reason is, hence, the given relation is not a function. Okay, because every element of domain, or I say और आई से द एलिमेंट 3 द एलिमेंट 1 ऑफ डोमेन हैज एलिमेंट 3 and 5 हैज 2 इमेजेस हैज two images namely 3 and 5. Okay, so
these happen, that's why I say the given relation is not a function. If this is not a function, then there is no question about domain and range. इसका मतलब जो अगर ये हमारा function ही नहीं आएगा तो हमें उसका domain and range तो find करना question ही नहीं होता. Okay? इसका मतलब domain and range तो find करना ही नहीं है. So ये हो गया हमारा third one. आई होप कि आपको समझ में तो आ गया होगा. Okay? So ये आपका क्वेश्चन था, मैंने यहाँ मेंशन किया और सपोज किया. ये डायग्राम है, एरे डायग्राम. और बाय द एरे डायग्राम वी मस्ट से द गिवन रिलेशन इज नॉट अ फंक्शन बाय आवर प्रीवियस लेक्चर्स डायग्राम्स विच यू लर्न इन अ प्रीवियस लेक्चर और आई सीन इन अ प्रीवियस लेक्चर. ओके, वी सीन इन अ प्रीवियस लेक्चर. सो दिस इज नॉट अ फंक्शन बिकॉज द वन एलिमेंट इज बिलोंग टू 3 एंड 5 ऑल्सो. ओके, आई होप सो द टूडेज मतलब जो हमारे आज के जितने भी सम हमने किए वो सभी में आपको समझ में आ गया होगा. ओके, सो सबको स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, क्योंकि आज हम यहाँ पे स्टॉप कर रहे हैं. ओके, थैंक यू.